जहां हमारा भारत 2025 में जी रहा है, वहीं चाइना 2070 में चल रहा है, क्योंकि चाइना का चिंगचोंग शहर इतना एडवांस है कि इनकी 20 मंजिला इमारतों पर तो पूरी कॉलोनी बसी हुई है। यहाँ फुटबॉल के मैदान से लेकर आर्मी के ग्राउंड तक सारे खेल मैदान बिल्डिंग के टॉप पर बनाए गए हैं। चिंगचोंग शहर में घरों को इस तरह से बनाया गया है कि अगर आप गलती से घर का पता भूल जाते हैं तो आपको उस घर को ढूंढने के लिए गूगल मैप की मदद लेनी पड़ेगी। यहाँ आपको गाड़ी में पेट्रोल डलवाने के लिए पेट्रोल पंप जमीन पर नहीं बल्कि 27 मंजिला इमारत पर देखने को मिलेगा। वहीं आपको लगेगा कि आप जमीन के ऊपर खड़े हैं, लेकिन वास्तव में आप 50 से 60 मंजिला इमारत के ऊपर खड़े मिलेंगे। वहीं चिंगचोंग शहर में तो ट्रेन लोहे की पटरी न चलकर घरों के अंदर से होकर चलती है। वैसे क्या दोस्तों, ये सब भारत में भी हो पाएगा?